अगर आप खर्राटे की समस्या से बहुत ज़्यादा परेशान हो चुके हैं, कोई दवाई अगर आपको सुनवाई नहीं कर रही है, तो सिर्फ ये मेडिसिन सुबह शाम लेना है 5 बूंद करके। आज से लेना स्टार्ट कीजिए, आपको 7 दिन में मुकम्मल खर्राटे बंद हो जाएंगे। बहुत अच्छी मेडिसिन है, ख़ास तौर पर खर्राटे के लिए बहुत लाजवाब मेडिसिन है। ओनली 7 दिन लेना है, सुबह 5 बूंद लेना है, रात को 5 बूंद लेना है। बहुत अच्छी मेडिसिन है।